उसके बाद आपका चार्जिंग का सॉकेट चेंज करने के लिए यहाँ पे आपका चार्जिंग का सॉकेट है, वो चेंज करने के लिए सिंपल से सॉकेट्स को खोल दो, पुराने सॉकेट्स को। पुराने सॉकेट्स को खोल के उसको निकाल के नया सॉकेट्स लेके वापस यहाँ पे जैसे था उसी फॉर्मेट में लगा दो और सॉकेट्स को भी फुल्ली टाइट कर दो।